हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हो भाई आप सब लोग? आई होप भाई आप सब अच्छे होंगे। तो भाई आज हम फिर से अपने सेटअप के रिस्पॉन्स के ऊपर वीडियो बनाने वाली है। भाई ऐसे अपना सॉन्ग प्ले करके आपको रिस्पॉन्स दिखाऊंगा। एक भाई है, उसके भाई लगभग 3 से 4 वीडियो पर कंटिन्यू कमेंट्स आ रहे थे इस वाले सॉन्ग को चलाने के लिए। ये आप ऊपर कॉर्नर में देख रहे होगे। तो ये भाई उसी भाई के लिए ये सॉन्ग। तो मैं भाई सॉन्ग चला के दिखाता हूँ आपको कैसा रिस्पॉन्स आता है। पहले भाई अपना प्लग वगैरह लगा लें और अपना सेटअप चालू कर लें। तो भाई अपना पहले ब्लूटूथ कनेक्ट वगैरह कर लूँ तो भाई दिखाता हूँ आपको रिस्पॉन्स। अच्छा सॉन्ग है भाई, अच्छी बेस आ रही थी इसमें भी। बट भाई जो मैं सॉन्ग मेरे पास सॉन्ग्स होते हैं भाई रिमिक्स में, वो विदाउट कॉपीराइट वाले, वो भाई ज़्यादा हैवी बेस निकालते हैं इसके कंपैरिजन में। बाकी भाई आप लोग भी मुझे सॉन्ग सजेस्ट कर सकते हो, पर भाई वो नो कॉपीराइट सॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि भाई कॉपीराइट क्लेम हो जाता है, कॉपीराइट वगैरह आ जाता है, कोई पंजाबी सॉन्ग वगैरह चलाते हैं। तो ऐसे ही भाई आप भी मुझे सॉन्ग सजेस्ट कर सकते हो, अच्छे अच्छे सॉन्ग्स। तो भाई अब मैंने अभी एक डाउनलोड करा था सॉन्ग, उसको मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, देखते हैं कैसा रिस्पॉन्स आता है इससे। DJ Suhail from Ghaziabad. तो भाई मैंने वीडियो शूट करी तो मैंने एक चीज़ नोटिस करी। मैं फिर से इसी सॉन्ग को प्ले करूँगा और भाई इधर कॉर्नर में खड़ा हूँगा, और भाई फिर आप ध्यान से देखना भाई, क्योंकि मेरा फ़ोन iPhone 16 Pro है। तो भाई इसमें हाई फ्रेम रेट पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इसमें इतना दिख नहीं रहा है, वो फ्रेम्स वगैरह एडजस्ट कर लेते हैं इस वजह से। बाकी भाई मैं फ्रेम डाउन करके थोड़ा, और जब वीडियो शूट करूँगा तब आप देखना भाई वीडियो ऐसे मतलब फ्लैक्चुएट कर रही है, वीडियो ऐसे बहुत अच्छी बेस आ रही है, फ्रीक्वेंसी भाई दिख रही है बेस की जाती हुई ऐसे। तो भाई मैं फिर से इस सॉन्ग को प्ले करता हूँ और मिलता हूँ आपको वहाँ पे कॉर्नर में खड़ा होकर, ठीक है भाई? तो भाई मैंने फ्रेम डाउन कर लिए हैं, तो आप नोटिस करना यहाँ पे ऐसे भाई फ्रीक्वेंसी सी जाती हुई दिखेंगी। तो मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ, देखो आप। DJ Suhail from Ghaziabad.
होगा आपने भाई, ऐसे फ्रीक्वेंसी बेस की जाती हुई दिखती है, बहुत भयंकर बेस आती है भाई। भाई अभी आवाज़ थोड़ी मंदी कर लिए, नीचे से कॉल आने लग गई है कि आवाज़ कम कर ले, सी से मतलब बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहे हैं इस वजह से। बाकी मैं दूसरा सॉन्ग चला के देखता हूँ आपको। भाई हमारे बोल भाई बार बार कॉल कर रहे हैं वहाँ से बैठे हुए, आवाज़ मंदी कर ली, आवाज़ मंदी कर ली। अब भाई मैं तुम्हें इसकी साउंड सुनाता हूँ खाली। इसमें भाई हाइज की जो साउंड होती है ना वो नोटिस करना आप। मैं इसकी बेस नहीं सुनाऊंगा, अब आपको खाली हाइज की आवाज़ आएगी, हाइज की आवाज़ सुनना आप कैसी आती है भाई। तो भाई हमने देखो अपने दोनों सबवूफर के एक तार निकाल दिए हैं ताकि हमारे सबवूफर बंद रहे। खाली अभी स्पीकर्स चलेंगे, स्पीकर्स की आवाज़ सुनाता हूँ आपको कैसी क्लियरिटी, कैसी साउंड आती है। आप सुनो भाई आवाज़। Welcome everybody. This is Kunj Gujjar DJ from Junpat. It's DJ Sohail. आया है राजा लोगो रे लोगो, राजा के संग संग झूम लो। आया है राजा, राजा के संग संग झूम लो। मैं हूँ शेरिया, अरे कोई ना मुझसे डर जाओ। शेरों का मैं हूँ शेरिया, अरे कोई ना मुझसे डर जाओ। सच सच कहता मैं, सत्य कहता मैं। आया है राजा लोगो रे लोगो, राजा के संग संग झूम लो। भाई बहुत एकदम बहुत ज़्यादा क्लियर और बहुत ज़्यादा लाउड साउंड होती है भाई। मैं भाई एकदम फ्रंट में बैठा हूँ और भाई एकदम कानों से सुनी नहीं जा रही थी आवाज़, बहुत ज़्यादा लाउड होती है। ऐसे भाई फ़ोन में सही से नहीं पता चलता है, बाकी रियल लाइफ में एग्जामिन करोगे तब आपको पता चलेगा कि भाई कैसी साउंड आती है, क्या सिस्टम रहता है। बाकी भाई अपने सबवूफर के तार लगाते हैं और यहीं से सॉन्ग को प्ले करते हैं। This is Kunj Gujjar DJ from अभी भाई Junpat. आवाज़ कम कर रही है क्योंकि सबवूफर 3-4 पॉइंट साउंड है और फिर भी चीज़ें तो भाई वाइब्रेट करते ही रहते हैं। बाकी भाई आज के लिए इतना ही काफ़ी है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में आप मुझे सॉन्ग सजेस्ट कर सकते हो और बता सकते हो कि मैं आपको किस तरह से इसका रिस्पॉन्स सुनना है। बाकी भाई हमारी अगली वीडियो भी जल्दी आएगी, तो भाई ऐसे ही सपोर्ट करते रहो और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो भाई, ऐसे ही छोटे छोटे और अच्छे अच्छे कंटेंट के लिए। बाय।